आज ज़बरदस्त सी हलीम बना के आपको खिलाने वाले हैं। तो आपने आज साथ साथ रहना है, क्योंकि बड़ा ही आज टेस्ट आने वाला है आपको इस हलीम का। ये देखें जनाब, इसको अभी गोश्त की कुट्टा कटाई शुरू हो गई है। इस साइड पे जनाब हमारी जो ताल है उसका ग्रैंड जो है वो फिरना शुरू हो गया है। ज़ोहला हजरा की हो गया ये, और हम चिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो अल्लाह के फज़ल व करम से आज का व्लॉग करते हैं शुरू। तो व्लॉग को देखने से पहले आपने आज एक काम लाजमी करना है कि हमारे इस चैनल को लाजमी तौर पे सब्सक्राइब करना है और वीडियो को एंड तक देखना है और स्किप नहीं करना। तो वीडियो को बाद में दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। तो आज का व्लॉग करते हैं शुरू। तो आज जो है वो हम सुबह सुबह सोलर की हमने प्लेटें जो लगाई हुई थी, वो जब रमज़ान मुबारक से पहले या रमज़ान के दौरान ही वो ज़्यादाबारी शुरू हुई थी, तो उसके दौरान हमने प्लेटें उतार दी थी। अभी हम दोबारा प्लेटें लगा रहे हैं। तो सतारुल हक जो है वो इसको कपड़ा मार के, हाँ, साथ में क्या नाम है, आसान तकवीम, उसकी सफाई कर रहा है ताकि जो है वो सूरज की जो रोशनी है वो सही तरीके से प्लेटों के अंदर जज़ब हो और हमारी जो बिजली है वो सही हो जाए। तो अभी हम ये प्लेटें लगाने लगे हैं। इसके कनेक्शन भी उतर के हुए थे। ये कनेक्शन उस दिन एमरजेंसी में हमने उतारे थे। तो अभी हम ये कनेक्शन भी लगाते हैं और फिर दोबारा सोलर सिस्टम को बहाल करते हैं। तो आज आपने हमारी इस वीडियो को एंड तक देखना है, हमारे साथ रहना है, क्योंकि आज हम जो है वो हलीम भी बनाएंगे, आपको अच्छी उसकी रेसिपी भी सिखाएंगे कि किस तरीके से आपने मुर्ग हलीम को तैयार करना है। जेब नुबला जेब, एक मिनट बंद कर। टेप ऐसे लोग पीछे हो गया। मेरा मुंह भी लिया हूं कितने ना है दिया ना। जो इधर काम करी रहा तो इधर ते जो उधर करना हो जो काम संत भाई आप रहा आ गया देखो थे ये आ गए नहीं को पानी कर लो नहीं काट करते हैं। नीर साहब क्यों नहीं होते आगे ऊँगा है ना।
लो जी जी, हमारा सोलर सिस्टम गया है लग। मुनीर साहब भी आ गए। मुनीर साहब ने तो मैं पता नहीं लवाना कि नहीं लवाना, तो अज आप ही गांह हो गए तो मैंने लाना पै गया। तो अभी ये हम जाके नीचे चेक करते हैं ये ऑन भी हुआ कि नहीं हुआ। मैं मुनीर साहब ने आने तो पहले पहले उधर मुनीर साहब क्यों बुढ़े मारे जरा नो कोठे तो छाला मार के काम खराब कर यार। यहाँ पे मेरा स्टाफ लगना यहाँ पे कौन जाता है। अच्छा हाँ, तो बेशक बाद जरा ना स्टाफ ने चुक के चेक करना। ओके ये तो सामान वगैरह अभी हमने ख़रीद लिया है। तो मंडी में चूँकि रश बहुत ज़्यादा था तो इसलिए हमने वहाँ पे आपको तंग नहीं किया। ये देखिए ये हलीम पाउडर लेके आए हैं, उसके साथ ये हमने किसान ऑयल इस्तेमाल करना है, और उसके साथ ये कनौर चिकन क्यूब है, इसके ज़रिए से थोड़ी सी खुशबू पैदा हो जाती है। तो ये साथ चने वाली दाल है, चूँकि हम जो है ना वो सिर्फ चने की हलीम बनाते हैं, बाकी दालें डालें तो फिर वो काम ज़्यादा हो जाता है। तो ये सलाद के लिए लेके आए हैं बंद गोभी शरीफ, और ये उसके साथ हैं जनाब आगे खीरे शरीफ भी लेके आए हैं, चूँकि आमर साहब और मुबशर साहब शाह जी साहब को सलाद बहुत ज़्यादा पसंद है। ये मसाला वगैरह है, इसमें लीमू मिर्चें वगैरह वगैरह वगैरह। तो अभी ये सामान वगैरह हम ले आए हैं, तो फिर अभी जाके तैयारी श्यारी शुरू करते हैं, जो कि टाइम हमें मिला है कि जनाब 12 साढ़े 12 बजे तक खाना तैयार होना चाहिए। तो इसलिए हमने जो है ना वो जल्दी की है, ताकि कोई बंदा ये ना कहे कि जी रोटी लेट हो गई है। ठीक है, तो इन बाद में मुझे कहना रोटी खोल दो, तो फिर रोटी खोलनी पड़ेगी जी। तो आज ईद के बाद मुबशर साहब से मुलाकात होने वाली है हमारी। तो मुबशर साहब जो है वो मेरे ख्याल में आ गए हैं। तो मुबशर साहब अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है जनाब? गुज़िश्ता ईद मुबारक, अहलन सहलन मरहबा व ईद उल फितर मुबारकन मबरूकन, और ईद उल अज़हा आने वाला भी मबरूकन, आने वाली भी मुबारक। ससुराल डे मुबारक। ससुराल डे का क्या मतलब होता है? वो तो आप बखूबी जानते हैं नहीं, कि आप ये भी कोई दिन है? शादीशुदा हजरात हैं। अच्छा, वो तो शादीशुदा कहने का हजरात मतलब है कि ईद का जो दूसरा दिन होता है वो तमाम लोगों का ससुराल में होता है। आज मैं इनको दिल से दुआ दे रहा हूँ कि अल्लाह करे आपकी बड़ी ईद ससुराल में गुजरे। खुश हो जी? दुआ देने से क्या होता है? हैं? कुछ करने से होता है। चले अल्लाह करेगा, दुआ देने से कुछ ना कुछ तो हो जाएगा ना। आप भी मिल के दुआ करें इनकी शादी की, अल्लाह इनको भी जनाब उस जगह पे पहुँचाए जहाँ पे हम पहुँच चुके हैं। ये तो अभी हम जो है वो सामान वगैरह काटने लगे हैं। ये प्याज हमने शुरू कर दिया है काटना। तो पहले ये मटीरियल काट के गोश्त जो है वो हमने दाल ऊपर भेज दी है। ये गोश्त भी हमारा आ चुका है। ये मुर्गी हमने मंगवाई है, गोश्त आ गया है। तो अभी हम जो है वो मटीरियल वगैरह काटते हैं। मटीरियल काटने के बाद फिर हम जनाब ऊपर जाके तो आज ज़बरदस्त सी हलीम बना के आपको खिलाने वाले हैं। तो आपने आज साथ साथ रहना है, क्योंकि बड़ा ही आज टेस्ट आने वाला है आपको इस हलीम का। आज से पहले आपने ऐसी हलीम की रेसिपी ना देखी होगी, ना सुनी होगी, और ना ही खाई होगी। ये ज़ुहैब ने जब खानी है ना तो इसने उंगलियाँ चाटते रह जाना, क्योंकि ये बच्चा जो है ना ये हलीम का बहुत ज़्यादा शौकीन है। खाना तैयार हो चुका है। अभी टमाटरों की बारी आ गई है। ये टमाटरों की बारी है। अभी टमाटरों को काटते हैं, ज़रा इनका कला कमा करते हैं, फिर उसके बाद जो है वो आगे सब्ज़ मिर्चें भी डालनी है। सब्ज़ मिर्चों की भी बारी आ जाएगी। तो अभी बॉल हमारा वहाँ पे है, तो अभी हम जग में ही गोश्त को जो है ना वो धुलाई कर लेते हैं। 5 किलो पट खा लो कर पट उते कर उते कर तर उते यदि नहीं बनती पट दी यार। ये तो अभी हमारा जो मटेरियल वगैरह हमने डालना था वो हमारा तैयार हो चुका है। ये देखिए ये लीमू भी हमने काट लिए हैं, ये सब्ज़ मिर्च भी काट लिया है, टमाटर प्याज वगैरह हमने काट लिए हैं। तो आज बड़ी ज़बरदस्त किस्म की हलीम बनने वाली है। ये तो जो हमारा सालन है वो पकने के करीब पहुंच गया था। तो मुबशर साहब और शाह जी आके ये देख ले, पहले ही इन्होंने जनाब
हड्डियों का ढेर लगा दिया है। हलीम अभी पक्की नहीं है लेकिन इन्होंने ढेर लगा दिया, हड्डियाँ ही हड्डियाँ हो गई हैं। मुबशर साहब गन ला के जनाब मेरे पीछे पे आ गए। बेसिकली ये हड्डियाँ पता है कहाँ से आई हैं? ये हड्डियाँ बोटियाँ हमने उतार के अलहदा कर ली हैं और हड्डियाँ हमने एक साइड पे कर दी हैं। ये ना हो गया आप समझेंगे जनाब मुबशर साहब सारे ही खा गए। ये अभी हमने इसको अलहदा किया, अभी इसको हम बारीक बारीक थोड़ा सा करके, क्योंकि हलीम बनानी है तो हलीम के लिए तो फिर ज़ाहिर है इसको थोड़ा सा बारीक करके फिर थोड़ा सा दाल को भी ग्राइंड करेंगे और फिर उसके बाद जाके हलीम मसाला तैयार करके फिर जनाब मज़े मज़े की यमी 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 जो है ना वो तैयार होती हैं और फिर जाके उंगलियाँ चाटनी हैं सब लोगों ने। तो अभी हमारा काम आधा हुआ है तो फिर उसके बाद आगे हम अपना काम मुकम्मल करके तो फिर आपके साथ वो शेयर करते हैं। ये तो हमारी जो ईद मिलन पार्टी है उसकी हलीम माशाल्लाह तैयार हो रही है। ये देखें जनाब, इसको अभी गोश्त की कुट्टा कटाई शुरू हो गई है। इस साइड पे जनाब हमारी जो दाल है उसका ग्रैंड जो है वो फिरना शुरू हो गया है। जोहला हजरा की हो गया ये ईद मिलन पार्टी हो रही है हमारी बच्चों की, जो कि हम एहतिकाफ पे भी गए हुए थे तो वहाँ से आके बच्चों के साथ आज हमारी पहली मुलाकात है बाकायदा। तो इसलिए हम कह रहे थे कि आज इसकी थोड़ी बहुत जो है वो पार्टी होनी चाहिए। इसी सिलसिले में जो है बशर साहब कड़छी ले के लगे हुए हैं। तो पहले इनकी बात की हमें कुछ समझ ही नहीं आ रही थी, तो चले कोई मसला नहीं। तो अभी हम जो है वो इसको ग्रैंड करके तो इंज ता करके फिर मारना थले इंज तो इंज तरीका से कोई तो खिलाया है तो खिलाया है। ठीक है, ये यहाँ पे इस साइड पे बोटियाँ ग्रैंड हो रही हैं देसी तरीके से और इस साइड पे हमारी दाल ग्रैंड हो रही है और फिर उसके बाद तड़का वगैरह लगाएंगे, रोटियाँ मंगवाएंगे, रायता बनाएंगे और साथ में होगी स्पेशल किस्म की सलाद। ये तो अभी जो है वो मटीरियल वगैरह हमारा कट गया है, अभी हम लगाने हैं तड़का लगाने लगे हैं। डालो भाई घी डालो इसमें। पहले सबसे पहले हम इसमें जो है वो किसान का ऑयल डालेंगे। बस कर ठीक है, पहले किसान का ऑयल डाल के तो फिर इसको थोड़ा सा अभी जो है वो रेड करेंगे। फिर इसमें प्याज डाल के प्याज के बाद जो है फिर हम इसको तैयारी की तरफ लेके जाते हैं। ये तो अभी जो है वो घी गर्म हो गया है, अभी उसमें गर्मा गर्म घी में डालते हैं प्याज। तो प्याज डालते ही घी ने बताना शुरू कर दिया है कि मैं गरम घी में आ गया हूँ। अभी प्याज को थोड़ा सा ब्राउन करेंगे और ब्राउन करने के बाद फिर इसमें जो है वो पहले नंबर पे तो वो जो हमने वो मुर्गी के रेशे बनाए हैं फिर उनको थोड़ा सा स्मेल मारने के लिए उनको थोड़ा तड़का लगाएंगे। तड़क के फिर उसके बाद जो है वो इसमें दाल डालेंगे और फिर ज़बरदस्त सी हलीम जो है वो हमारी तैयार होने को पहुँच जाएगी। जी तो मसाला अभी हमारा जो है वो तैयार हो चुका है, बड़ा ही मज़े वाला। ये तो ऐसे लग रहा है जैसे कीमा है। ये देखें, अगर मज़ा ना आए तो पैसे वापस। ये देख लें कैसा टेस्टी नज़र आ रहा है। इससे पहले हमने गोश्त वगैरह भी जो है उसको भी फ्राई किया था। अभी खुशबू ऐसी प्यारी आ रही है कि दिल कर रहा है मसाले को खा जाए। तो अभी हम इसमें डालते हैं दाल जो हमने फ्राई की हुई थी, ग्राइंड की हुई थी। तो अभी दाल डालेंगे इसमें। डाल दो भाई, डाल दो पिछड़ा के। वाह भाई वाह वाह। चलो जी रही साहब थले दा रही तेरे काम में हिसाब लाया कि नौखा ही नहीं। चलो एक बर्तन में ना थोड़ा सा पानी ले के ना तो ये सब को करके तो ये भी डालो, ये भी गोश्त भी डालो। वाह भाई वाह वाह, क्या मज़ा है जी, क्या मज़ा है जी, क्या मज़ा मज़ा। आज तो मज़ा आ जाएगा हलीम का। वाह कैसी प्यारी बनी। तो अभी तकरीबन हमारी जो हलीम है दाल हलीम वो तैयार हो चुकी है। अभी जब खाएंगे फिर पता लगेगा खाने वालों का रवैया कैसा है हमारे साथ। मुझे तो बड़ी प्यारी खुशबू आ रही है। तो खाने वाले अभी जब कमेंट करेंगे तो फिर ही पता लगेगा कि मज़ा आया है या नहीं आया। जी हलीम जो है वो हमारी
तैयार हो चुकी है। क्या बात है, क्या बात है। खुशबू कैसी आई? सही है ये? किस किस को आई है खुशबू? ये पहले जो खुशबू आ रही थी वो कम है, अभी जो खुशबू आ रही है वो ज्यादा है। अब में से 3 रोटियां कौन कौन खाएगा? दिखाओ जरा, 3 रोटियों वाले कौन से हैं? इधर आओ, इधर खड़े हो जाना चाहिए। अंदर रोटियां। अच्छा, 3 रोटियों वाले कौन से हैं जी? अच्छा, 4 रोटियों वाले, 4 वाले, 4 वाले, 2 वाले। फिर इसका मतलब है कि 3 रोटियां खाने वाले ज्यादा हैं, 2 रोटियां खाने वाले भी कम हैं और 4 रोटियां खाने वाले भी। इंजी गल है। अच्छा, फिर ये तो मतलब है कि आज तो ये जुआड़ा दोगे। नमक ज्यादा कौन कौन खाता है? थोड़ा नमक मैंने कम रखा है, तो वहां से ऊपर जाके ना एक प्लेट में नमक डाल दो। चलो बिस्मिल्लाह। ये तो पानी नहीं पड़ा। हाँ दे, ये सब करना उसका। चम्मच दूसरा किधर है? मेरे पास कर प्लेट आने। जी तो माशाल्लाह से हलीम जो है वो हमने तकसीम कर दी है। तो अभी माशाल्लाह हमारे शेर जवान जो है वो बैठे हुए हैं खाने के लिए, अभी बेताब हैं कि कब ऑर्डर आए और हम खाना शुरू करें। माशाल्लाह ज़ुहैब सरे फरिश्त है, ये देखें इसकी जान है 4 रोटियां खाने वाली। और इस साइड पे ये देखें कितनी बड़ी बड़ी बलाएँ हैं माशाल्लाह। ये कह रहे हैं जी हमने 4 रोटियां खानी है। तौबा माशाल्लाह, तौबा तौबा। और एक ये बला है, ये तो माशाल्लाह वो बंदा है कि हमारी 5 किलो जलेबियों में से 2 किलो अगर बढ़ जाए तो ये सारी खा जाता है और साथ में आधा किलो चास भी पी जाता है। तो आपने वीडियो देखी थी ना पिछली के, इसमें जिसने जनाब सही तबाही मचाई है। तो माशाल्लाह ये बड़े ही प्यारे बच्चे हैं, बड़े अच्छे बच्चे हैं। तो खाएंगे तो कुछ पड़ेंगे ना, तो इस बात का आपने गुस्सा नहीं करना कि बहुत ज़्यादा खाते हैं। तो ये कुछ भी नहीं, ये तो थोड़ा थोड़ा खाते हैं। कह दिए कोई जरा ना, ये साहब को सल्यूट करें जनाब, ये बड़ी अच्छी रोटियां वापस की मैं कहते तो खाना हो गया वापस कर दे, कोई भी बोले मैंने आपने मंगवाई 3 के हिसाब से और ये मैं नहीं माशाल्लाह। अब्दुल्ला देख, अच्छा अभी शुरू नहीं करनी है, 5 रोटियां रखी, अभी शुरू नहीं करनी। अब्दुल्ला कहता है मैं 5 मैं वहां बचा देना आप ये अच्छा बच्चा। ये तो अभी माशाल्लाह शुरू हो गया लंगर। जिस जिसको पहली बुरकी का मज़ा आया वो ऐसे करे। वाह जी वाह, ਇਹਦਾ मतलब है वाह स्वादी बनी आज हैं। चलें जी, शाबाश शाबाश। कह रहे हैं जी बड़ा ही मज़ा आया, अभी हम भी खा के देखते हैं मज़ा है कि नहीं है।